वेलकम टू माय ब्लॉग। आज हम आपको दिखाने वाले हैं नाइट ड्यूटी में कैसे कंपनी में काम होता है। चलिए आपको दिखाता है। चलो। नहीं, गाली नहीं देना। फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे गाली दूं, ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखें ये बड़े हुए। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? तो रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ, रोम रोम भाइयों। यज मंगल भावानया मंगल हारे। A few moments later. तो रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का। क्या सीन है? अबे साले बैगन। यज मंगल भावानया मंगल हारे। A few moments later. अच्छा ठीक है, समझ गया। अरे बचा ले। अरे देखिए कौन है। श्रम दिल भर दीदीना भाई दीदीना। टेक्नोलॉजिया। No. खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। फिलहाल गाइस, आज मैंने आप लोग को दिखाया कि आज नाइट ड्यूटी में कैसे क्या काम करते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अब खाते पीते अब सोते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।